तुर्किया में जलजले से तबाही, वजीर आजम का फौरी तुर्किया जाने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ 8 फरवरी को तुर्किया जाएंगे। वजीर आजम की तुर्क सदर से अनकरा में मुलाकात होगी। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी भी वजीर आजम के हमरा होंगे। वजीर आजम में जलजले से मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। वजीर आजम तुर्क अवाम से इजहार हमदर्दी के लिए दौरे तुर्किया कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हिदायत पर इमदादी सामान लेकर खुसूसी तैयारा आज रात 10 बजे तुर्किया रवाना होगा। C-130 तैयारा चकलाला एयरबेस से आर्मी की सर्च एंड रेस्क्यू टीम लेकर बराह रास्त तुर्की के जलजला से मुतासरा इलाकों में पहुंचेगा। 7 फरवरी की सुबह PIA की परवाज से 50 अफराद और 15 टन